आपण पाहत आहात सत्य उघड करणारे निर्भीड वृत्तमाध्यम लोकवार्ता न्यूज वकील साहिबू बाज़ू कीडियो लियो लेडीस लो वीडियो त्यांनी नवीन येणाऱ्या फिजिओथेरपीसनी जो प्रयत्न केलेला आहे की सर्व लोकांपर्यंत फिजिओथेरपीच महत्व पोचलं पाहिजे तर तो खूपच अभिनंदनीय आहे या, या गोष्टीची वारंवार होण्याची गरज आहे शहराची व्याप्ती वाढलेली असल्यामुळे असे अवेअरनेस कार्यक्रम वेळोवेळी होणे गरजेचे आहे पूर्वीच्या तुलनेत आज सर्वसामान्य माणूस फिजिओथेरपी विषयी पुष्कळच जागृत झाला आहे औषध गोळ्यांपेक्षा साइड इफेक्ट पेक्षा व्यायामानी वेगवेगळ्या बाह्य उपचारांनी नीट होणं हे सर्वसाधारण माणसाला परवडणाऱ्या किमतीत होत आणि साईड इफेक्ट काही होत नाही तर याच भान आता सामान्य माणसाला यायला लागले ही आनंदाची गोष्ट आहे आणि त्यात असे अवेअरनेस कॅम्प झाल्यामुळे आणखीन जागृती होण्याची शक्यता वाढणार आहे नमस्ते मैं डॉक्टर कल्याणी ऑर्थोपेडिक फिजियोथेरेपिस्ट हूँ हम लोग बहुत बार देखते हैं कि आजकल 35 के बाद ही बहुत ज्यादा लेडीज में गुड़गो की प्रॉब्लम बहुत बढ़ गई है इसका कारण सिर्फ कैल्शियम और डी थ्री की कमी तो है ही है लेकिन ओवर एग्जर्शन या फिर प्रॉपर न्यूट्रिशन पे ध्यान नहीं देना या फिर प्रॉपर तरीके से एक्सरसाइज नहीं करना या फिर जो वेट ट्रेनिंग है जो डेली एक्सरसाइजेस करनी पड़ती है वो जब लेडीज नहीं करती है और हॉर्मोनल चेंजेस जैसे होते हैं थर्टी के बाद तो इसके लिए प्रॉपर आपको फिजियोथेरेपी के एक्सरसाइजेस करने हैं प्रॉपर आपको स्ट्रेंथ ट्रेनिंग पे ध्यान देनी है प्रॉपर न्यूट्रिशन पे ध्यान देना है सिर्फ ओवर एग्जर्शन या ओवर आ, कुछ प्रोडक्ट प्रोडक्टिविटी uh, करने के बाद ही पेन होता है ऐसा नहीं है प्रॉपर uh, आप फिजियोथेरेपिस्ट के पास आके उसका रूट कॉज चेक करवाइए कि वो वजह से हो रहा है और उसके बाद आपको तो उसके सोल्यूशन डेफिनेटली मिलेंगे मेरी सरयकर कम्युनिटी फिजियोथेरेपिस्ट मन काम करते महिला का ही घर काम किवा, का महिला कि नौकरी जस कि बैंकर कुछ शिक्षक हा सगे त्या जेव्हा शिक्षकी पेशेत असतात किंवा बँकर पेशेमध्ये पे, असतात पेशे म्हणजे कम्प्युटर युज करणं किंवा वर्गामध्ये शिकवणं तर ह्या गोष्टीमध्ये पण कम्प्युटर युज करताना त्यांचा कम्प्युटर कोणत्या लेवलला पाहिजे त्या कशा बसल्या पाहिजे किती वेळ बसलं पाहिजे किती वेळानंतर थोडंसं उठलं पाहिजे किंवा घर काम करताना पोळ्या करताना खाली बसून तुम्ही स्वयंपाक करताय कि वरती उभा राहून करतायत तर त्या पण पद्धती ज्या असतात की तुमचा खांदा कसा पाहिजे तुम्ही कमरेतून किती वाकले गेले पाहिजे ह्या पण गोष्टी सगळ्या तुम्हा तुम्हाला फिजियोथेरपीस सांगता कारण की ह्या गोष्टी ह्या एक्सरसाइज करणं खूप गरजेचं असतं जेणेकरून जसं जसं तुमचा मेनोपॉज येतो किंवा जसं जसं तुम्ही काळाकडे जातात तसं तुमचं तुमचं बोन डेन्सिटी कमी होते स्नायूंची ताकद कमी होते तर ते पुढे जाऊन तुम्हाला वृद्धापकाळ खूप लवकर नाही यावा

क्वालिफाइड फिजियोथेरेपिस्ट एक रूफ के अंदर आए हैं यही बताने के लिए कि फिजियोथेरेपी के सारे ब्रांचेस हैं और सब में आप लोगों ने इस चीज़ का फायदा उठाना चाहिए आपको जिस भी चीज में प्रॉब्लम है आपका चाहे बच्चे से रिलेटेड हो आपकी प्रेगनेंसी से रिलेटेड हो आपके बॉडी पेन से रिलेटेड हो आपके हेड से रिलेटेड हो न्यूरो से रिलेटेड हो या फिर आपके बुढ़ापे से रिलेटेड हो आपने सब यहाँ से इसका अंडर आकर फायदा उठाना चाहिए और हमारे पास मल्टीपल तरीके के ट्रीटमेंट्स होते हैं उसके थ्रू हम आपको विदाउट मेडिसिन ट्रीट करते हैं जहाँ तक पॉसिबल हो सकता है तो फिजियोथेरेपी इज मैजिकल ऑलवेज और आप लोग आइए और फिजियोथेरेपी से फायदा उठाइए और इस डे के साथ हम लोगों के साथ पार्टिसिपेट होके इसको सेलिब्रेट करिए और इसको आगे से आगे पहुँचाइए फिजियोथेरापिस्ट हूँ बस मुझे इतना ही बोलना है कि ये 25 क्लिनिक्स ने मिलके जो इनिशिएटिव लिया है फिजियोथेरेपी कम्युनिटी बनाने का ये बहुत ज़रूरी था इससे इनशाला बहुत ज्यादा अवेयरनेस होगी और इस अवेयरनेस की जरूरत है बहुत सारे पेशेंट्स जो ठीक हो सकते हैं फिजियोथेरेपी के बाद आफ्टर सर्जरी जिनको फिजियोथेरेपी लगती है पर नहीं मिल पाती उन तक और ऐसे बहुत सारे पेशेंट्स जो बिना फिजियोथेरेपी के रह जाते हैं उन तक अगर ये न्यूज पहुंच जाए तो उनकी लाइफ बहुत, बहुत बेटर हो सकती है एंड हम सब मिलकर वो करेंगे तो ये कम्युनिटी बहुत लॉन्ग अवेटेड थी ये आ गई अब आप लोग इसका फायदा उठाइए थैंक यू